ये हड्डी वाला पीस है ना चाचा? ये देखिए दोस्तों प्याज काट रहा है, देख सकते हैं। अभी मटन बनने के लिए प्याज काट रहा है दोस्तों, देख सकते हैं। और इतना क्वांटिटी में प्याज ये देख सकते हैं दोस्तों। चूस्ता चरबोदा अभी साफ हो रहा है और पहले इसको बॉयल किया। क्या डाले भैया यहाँ? ये चूस्ता चरबोदा डाले। अच्छा, चूस्ता चरबोदा डाले। तो सर आइडिया कहाँ से लाए मटन वगैरह चिकन वगैरह का? एक्चुअली हमारा जो मैं बाय प्रोफेशन आई एम ए टीचर। ओके, स्वागत है प्रहलाद संदीप ब्लॉग्स में। तो देख सकते हैं अभी आए हुए हम लोग रिंग रोड, और रिंग रोड के सामने एक बहुत ही सुंदर मटन जहां बनता है। मैं आज आप लोग को मटन दिखाने वाला हूं गाइस। तो फाइनली गाइस बहुत ही इंतजार के बाद 2 महीना के बाद सावन ख़त्म हो चुका है, और सावन के बाद जो मटन में लोग टूट पड़ेंगे वो मैं आपको दिखाने वाला हूँ। और मटन कैसा टेस्टदार रहने वाला वो मैं आज दिखाने वाला हूँ गाइस। तो आज मैं आपको लेकर आया हूँ मटन दुकान, जहाँ पे मटन काफ़ी टेस्टदार बनता है। तो ये देख सकते हैं मेरा लोकेशन ये रिंग रोड के सामने है, और यहाँ पे अपना ढाबा है। तो चलिए हम लोग यहाँ पे देखते हैं कि किस तरह का मटन बनता है और कितना टेस्टदार रहता है। तो आज का वीडियो काफ़ी स्पेशल होने वाला है, तो शुरू से लास्ट तक जरूर देखिएगा। और इसी तरह का वीडियो पाने के लिए मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ये देख सकते हैं दोस्तों मटन चावल का दुकान है, जहाँ पे अपना ढाबा है। इसका नाम है अपना ढाबा, और लोकेशन देख सकते हैं रिंग रोड के सामने है। और ये देख सकते मछली वगैरह सारा कुछ बनता है। तो चलिए मैं आप लोग को दिखाता हूँ यहाँ किस तरह का चावल और मटन बनता है, तो कितना टेस्टदार रहता है वो मैं दिखाने वाला। ये देखिए दोस्तों प्याज काट रहा है, देख सकते हैं। अभी मटन बनने के लिए प्याज काट रहा है दोस्तों, देख सकते हैं। पूरा मछली धोआ रहा है ना, पूरा अच्छा साफ कर रहे हैं। इतना मछली धोआ चुका है ना। और ये है चरबोदा, कितना है? 3-4 केजी चरबोदा है ना। इसको पूरा अच्छा से पूरा धो लेते हैं, उसके बाद फिर बनाते हैं ना भैया। ये देख सकते दोस्तों, तो अभी चरबोदा वगैरह सारा धोआ रहा है, इस तरह से साफ हो रहा है। यहाँ कलेजी भी है क्या? कलेजी वगैरह सारा कुछ है ना। अच्छा, फेफड़ा है ना, उसमें मछलियाँ करेंगे ना। चूस्ता चरबोदा है ना। ये देख सकते हैं दोस्तों, ये अभी चूस्ता चरबोदा तैयार हो रहा है। थोड़ा सा इसको चलाइएगा भैया। ये देख सकते हैं दोस्तों चूस्ता चरबोदा भी बन रहा है मटन का, जो खाने में काफ़ी टेस्ट लगता है। और अभी इधर बगल ये देख सकते हो दोस्तों चूस्ता चरबोदा भी धोवा के रेडी हो चुका है। और अभी चलिए इसको बनाते हैं और दिखाते हैं आप लोगों को खा के कितना टेस्ट लगता है। जो काट रहे हैं सो ये अच्छी है, फेफड़ा है। फेफड़ा है ना, कलेजी है। अच्छा, प्योर खस्सी का रहता है ना ये? हाँ, ये प्योर खस्सी रहता है। अच्छा, खुद जाकर हम कटवा के लाते हैं, अपने से कटवाते हैं हम जाके। अच्छा, अपने से कटवाते हैं? हाँ, अपने से वजन करवा के सब लाते हैं। ये तो खाने में काफ़ी टेस्टदार लगता है। बहुत खाने में टेस्टिंग लगता है। डाल दिए ना भैया? अब डलोगा प्याज? अब प्याज डालेंगे इसको। अच्छा, भूंजेंगे। ये कुकर में ही बनाते हैं? कुकर में क्यों बनाते हैं आप? कुकर में बनाते हैं नहीं कि जल्दी सीज जाए? जल्दी सीज नहीं, मसाला भुन जाता है। अच्छा, इसी में मसाला भुन जाता है। मटेरियल ज़्यादा मैं बनाता हूँ इस जगह के, इसी में। ये देख सकते हैं दोस्तों फाइनली प्याज वगैरह भुंजा चुका है। पूरा भुंजा गया ना भैया प्याज? भुंजा गया, लाल हो गया, पूरा लाल होने तक भूनते हैं ना। और उसके बाद क्या है मसाला क्या है? ये आदि लहसुन का पेस्ट है। अच्छा, ये आदि लहसुन का पेस्ट है। ये क्या डाले? आदि लहसुन पेस्ट सब डाल रहे हैं ना। इसमें क्या क्या डाले? मिर्चा वगैरह भी डाले हैं? हाँ, आदि डाले, मिर्चा डाले हरा। अच्छा, लहसुन डाले हैं पीस के। अच्छा, ये सारा डालने वाले हैं मसाला वगैरह ना। हाँ, तो मसाला के भून के देख सकते हैं रेडी होने वाला है। ये जीरा पाउडर है। ये जीरा पाउडर है। ये धनिया पाउडर है। धनिया पाउडर है। ये हल्दी है। हल्दी है। ये गोलकी है। ये गोलकी है दोस्तों। ये MDH डाल रहे हैं ना। MDH डालें। और ये घर का मसाला बना के लाते हैं, ये घर का मसाला है। अच्छा, ये घर में बनाते हैं। ये घर में ही बनाते हैं। तो इतना मसाला डाला चुका है दोस्तों। ये देख सकते हैं अभी मसाला वगैरह डाला चुका है। और इसे हम काम कर रहे हैं। तो भैया ये दुकान कितना दिन से हो गया है?
दुकान यहाँ पर 2 साल होने पर मतलब 18 महीना हो ही गया है दुकान। 18 महीना हो गया है। मटन का स्पेशलिस्ट दुकान है ना? हाँ, स्पेशली मटन सब चीज़ का स्पेशली है। क्या क्या रखते हैं आप? ड्राई फ्राई रखते हैं, मछली रखते हैं, मटन रखते हैं, वेज चिल्ली रखते हैं, पनीर रखते हैं, अच्छा, चना फ्राई रखते हैं। मसाला रेडी हो गया ना भैया? हाँ, चला के दिखाइए मसाला। और मसाला का गाढ़ापन तो काफी सुंदर है। इसको काटिएगा, काटेंगे, उसके बाद भूंजेंगे। ठीक है, काटिए थोड़ा। दो चरबोदा भी कट रहा है। अभी देख सकते हैं कुकर में अभी चढ़ चुका है चुस्ता चरबोदा, और भैया भी डाल रहे हैं। ये डला रहा है चुस्ता चरबोदा उसको। काफी टेस्टी लगता है लेकिन चुस्ता चरबोदा ना भैया? बहुत टेस्ट लगता है। ये क्या डाल रहे हैं भैया चुस्ता चरबोदा में? ये धनिया पाउडर डाल रहे हैं। अच्छा, धनिया पाउडर डाल रहे हैं। अरे अभी इसको भूंज रहे हैं। अच्छा, इसको भुंगाई कर रहे हैं ना? हाँ, ये भूंजाएगा ना तब मांग रेडी हो जाएगा। इनका सबसे स्पेशल है कुकर में भूनते हैं, आदमी कढ़ाई में भूनते हैं लेकिन कुकर में भूनते हैं। और वो जो मसाला एक जगह जो रहता है ना वो काफ़ी अच्छे से भून जाता है ना भैया? ऊपर जो पानी रखा लो लोग को डालो अंदर। धनिया अगर आप अभी डाल दीजिए ना। ये मसाला का सारा कुछ भुना गया ना भैया? भुना इसको ढक दीजिएगा ना। ये पैक कर दे रहे हैं। कितना सीटी मारेगा ये? ये कम से 4 सीटी मारेगा। 2-4 सीटी में हो जाएगा। तोड़ रहे हैं भैया ना? हाँ, ये पापड़ तोड़ रहे हैं। तो 4 भाग में कीजिएगा ना? हाँ, 4 भाग करें। तो खाना के साथ पापड़ वगैरह सारा कुछ देते हैं आप लोग? सलाद वगैरह सारा कुछ? ये देखिए दोस्तों, अभी पापड़ तला गया है और ये देखिए फटाफट अभी पापड़ तला रहा है दोस्तों। ये मटन है सर ना? पार्सल जा रहा है। अच्छा, पार्सल जा रहा है ना? दिखाइएगा थोड़ा। ये हड्डी वाला पीस है ना चाचा? ग्रेवी तो काफ़ी मस्त है इसका, देख सकते हैं। ये चिकन है, यहाँ पे चिकन भी मिलता है दोस्तों। और ग्रेवी तो काफ़ी है। और साइज़ थोड़ा दिखा दीजिए चाचा, चिकन का साइज़ दिखा दीजिए। ये देखिए चिकन का साइज़ भी काफ़ी बड़ा बड़ा है। और लेग पीस थोड़ा दिखा दीजिए, आदमी को लेग पीस बहुत पसंद होता है। ग्रेवी तो काफ़ी सुंदर रहता है इसका, ऐसा बात नहीं पूरा झोर झोर देंगे, पूरा ग्रेवी मस्त रहता है इनका, देख सकते हैं। चलिए हो गया बस। हाँ? एक प्लेट है चूसा चरबोदा ना सर? हाँ, ये 1 प्लेट चुस्ता चरबोदा, ये 1 प्लेट है। तो देख सकते हैं दोस्तों, अभी हम लोग आए हुए हैं अपना ढाबा जहाँ पे मटन, चिकन, मछली वगैरह सारा कुछ बनता है। सर पहले अपना नाम बता दीजिए और ढाबा का लोकेशन बता दीजिए। आलोक कुमार विक्की नाम हुआ है ना? लोकेशन बता दीजिए। और ये लोकेशन हुआ रिंग रोड, सुकृतु, कैला महतो चौक, वाइन शॉप के बगल में। अच्छा, तो कोई आना चाहेगा तो डिस्क्रिप्शन में नंबर मैं दे दूंगा, वहाँ से कॉल करके आप आ सकते हैं। तो सर आइडिया कहाँ से लाए मटन वगैरह, चिकन वगैरह देखिए का? एक्चुअली हमारा जो मैं बाय प्रोफेशन आई एम ए टीचर। अच्छा। ओके, हमारा मेंटर कोचिंग इंस्टीट्यूट चलता है, लेकिन लॉकडाउन में जो हमारा बंदी हुआ 1.5 साल के आसपास,
उस दौरान हम लोगों को ऐसा लगा कि कुछ एक्स्ट्रा इनकम के लिए कुछ करना चाहिए, तो हमने ये ढाबा खोला। पहले होचर रिंग रोड में था, अच्छा, वहाँ से हम ये शिफ्ट किए यहाँ सुब्रुटू में। पिछले 2 साल से यहाँ चला रहे हैं। और मटन का जो हमारे जो कारीगर हैं राजू यादव जी, उनका हाथ का हुनर हम बहुत पहले से जानते थे। तो मुझे लगा कि मटन का एक आइटम यहाँ चलेगा, क्योंकि आसपास कहीं भी मटन का कोई भी शॉप में, कोई भी रेस्टोरेंट मैं मैथ रीजनिंग पढ़ाता हूँ। लेकिन एक कॉन्सेप्ट डेवलप किया, ये लॉकडाउन में जब हमारा इंस्टीट्यूट बंद हो गया, उस पीरियड में हम लोग ये खोले। उसके बाद हम शुरू में केवल चखना का आइटम रखते थे, क्योंकि बगल में वाइन शॉप है तो उसका डिमांड ज़्यादा था। सही बात। तो पानी गिलास ये सब बेचते थे, साथ में पनीर चिल्ली, वेज चिल्ली, कॉर्न फ्राई, मशरूम चिल्ली, चिकन चिल्ली, चिकन ड्राई फ्राई, मछली फ्राई, यही सब आइटम रखते थे। लेकिन तो जब देख सकते हैं दोस्तों, इन्होंने टीचर छोड़ के, मतलब लॉकडाउन का स्थिति खराब हो गया था, इसीलिए इन्होंने टीचर का प्राइवेट का जॉब को छोड़ के मटन और चिकन का जो दुकान है इस तरह का शॉप खोले हुए हैं। और यहाँ आइए और टेस्ट कीजिए, तो आपको पता चलेगा कि इनका टेस्ट कैसा है, इनका दुकान का टेस्ट कैसा है, वो आप लोग को यहाँ आने के बाद पता चलेगा। और कभी इधर से गुजर रहे हैं तो यहाँ एक अपना ढाबा में आके खा लीजिए, और मटन या चिकन या मछली कुछ भी हो, ये भैया देते हैं। एक ना बार भैया? आप लोग आके हमारे यहाँ टेस्ट कीजिए। आप अच्छे अच्छे रेस्टोरेंट में जो खाए हैं, अगर उससे अच्छा टेस्ट नहीं मिलेगा तो मैं ये इसकी गारंटी लेता हूँ। एक बार आके यहाँ ट्राई कीजिए तो देख सकते हैं, लेकिन इसमें कोई लिमिटेशन नहीं है। लिमिटेशन नहीं। जितना मन करेगा, जितना जैसा बिजनेस चलेगा वैसा पैसा आएगा। तो दोस्तों इनसे मोटिवेशन आप ये ले सकते हैं कि अगर आप कहीं भी बेरोजगार कर रहे हैं तो कुछ भी कर सकते हैं, आप कहीं भी कर सकते हैं। आप अगर कहीं भी हार रहे हैं हाँ। तो आपके पास और भी रास्ता है जिससे आप आगे बढ़ सकते हैं, क्योंकि मैं एक मोटिवेटर भी हूँ। इसलिए मैं आप लोगों को यही बोलूँगा, कभी हार मत मानिए, कहीं से एक छोटा सा बिजनेस स्टार्ट कीजिए और आगे बढ़ सकते हैं। मैं भी जब शुरू किया था तो मेरी डेली का सेल जो था 2000-1500 रुपये होता था, लेकिन आज अभी देखिए कितना है? मैं स्टेबल हो गया हूँ और 15,000 से ऊपर का आज का डेली का सेल होता है। ये प्रयत्न कर आप रहा लोग भी हूं। मेहनत कीजिए, हाँ, सही बहुत सारी अपॉर्चुनिटी है लाइफ में। हार नहीं मानना है, आगे बढ़ना है, और ऊपर वाले की दुआ से आपको हमेशा रास्ता मिलता ही जाएगा। केवल मेहनत करने की जरूरत है। चलिए, बहुत बढ़िया, बहुत Thank अच्छा you। लगा आइएगा, आपसे मिलके। आप लोग का वेलकम है हमारे ठीक है चाचा, थैंक यू। चलिए दोस्तों, अभी हम लोग चावल बांट रहे हैं। ये चावल है ना भैया? हाँ, इसी ये- पत्तल में देते हैं ना? हाँ, ये पतले में खिलाते हैं। अच्छा, ये सखुआ का पत्ता में ही आप लोग परोसते हैं ना? ये सबसे बढ़िया चीज झारखंडी जो खाना है वो सबको, ये झारखंड का देख सकते हैं। इस तरह से हम लोग झारखंडी लोग इस तरह के पत्तल से खाते हैं। हम लोग पहले से भी खाया जा रहा है और अभी भी रांची में इस तरह चल रहा है दोस्तों। थोम का पत्ता यहाँ यूज नहीं किया होता है। अभी अब मटन आ रहा है, देख सकते हैं, मटन वगैरह सब बांटेंगे भैया। ये मटन डाल रहे हैं। चुस्ता हो ये गया। चूस्ता वगैरह हो गया चुस्ता ना? बहुत ऊपर से पसंद करता है। हाँ हाँ, बहुत बढ़िया। ये देख सकते हैं दोस्तों, ये है हाफ प्लेट है या फुल प्लेट है भैया? ये फुल प्लेट। फुल प्लेट है, देख सकते हैं, फुल प्लेट है। और यहाँ पे 120 में मिलता है ना? 120 में देते हैं। 120 प्लेट में, 120 में मटन फुल प्लेट से आपको 2 पीस मटन रहेगा, और ये चावल रहेगा, और प्याज वगैरह रहेगा, सलाद वगैरह, पापड़ वगैरह सारा कुछ रहता है। ये देख सकते हैं, इनका इस तरह क्वांटिटी है। चलिए इसको खा के देखते हैं और टेस्ट करते हैं किस तरह है, मैं आप लोग को बताता हूँ। देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे हम लोग का मटन चावल आ चुका है। और अभी सावन खत्म होने के बाद भाई सबको मटन चावल खाने का काफी इंटरेस्ट है। चलिए आप लोग को दिखाने वाले हैं अपना होटल का जो मटन चावल है वो किस तरह रहता है। ये देख सकते हैं दोस्तों, ये 2 पीस है, मजेदार लगता है मटन। ये देख सकते हैं, इनका पीस भी देख सकते हैं। ऐसा बात नहीं कि छोटा पीस रहता है, देखिए काफी बड़ा बड़ा पीस रहता है। करके ये मटन बना रहे हैं, सोच सकते हैं। टीचर में काम करते थे, टीचर में पढ़ाते थे बच्चों को मैथ और रीजनिंग, लेकिन उस पर भी देख सकते हैं। उसके बाद फिर ये मटन बेचने का काम कर रहे हैं अभी भैया। तो बड़ा पीस, बहुत बड़ा बड़ा पीस है इनके पास, और टेस्ट तो काफी लाजवाब है। चावल का भी जो है ना वो काफी अच्छा लग रहा है टेस्ट। सुपर लग रहा है ऐसा। तो देख सकते हैं दोस्तों, हम लोग अपना होटल में मटन खाने के लाए हैं, और इनका पीस देख सकते हैं काफ़ी बड़ा बड़ा रहता है। चलिए इसे खा के टेस्ट करते हैं और कैसा लगता है वो मैं आप लोग को बताने वाला हूँ। तो सलाद वगैरह, पापड़ वगैरह सारा कुछ इनके पास रहता है। टेस्ट तो लाजवाब है, इनका मटन का जो टेस्ट है ना काफ़ी लाजवाब है।
रांची का और भी खाएं, लेकिन इनका जो टेस्ट है अपना ढाबा का, उसमें अपनापन नज़र आता है यार। और मटन का भी पीस काफ़ी अच्छा है और चावल भी काफ़ी बढ़िया है। सुपर, बहुत बढ़िया बना है, इतना अच्छा बना ना मत पूछिए। तो इधर से जब कभी भी गुजरिएगा ना आप, तो यहाँ पे अपना होटल में घुस के खा लीजिएगा। मटन काफ़ी टेस्टीदार बनता है, चिकन भी बनता है, मछली भी बनता है, वेज चिली भी बनता है, सब कुछ यहाँ पे रखते हैं भैया जी। तो कभी भी इधर से गुजरिएगा जरूर ट्राई कर लीजिएगा। तो मटन देख ही सकते हैं इस तरह से, मटन तो बहुत लाजवाब बना है इनके पास। तो गाइस वीडियो कैसा लगा वो कमेंट में जरूर बता दें, और वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के अलविदा चाहता हूँ गाइस। और इसी तरह वीडियो पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा दोस्तों, और इस तरह का वीडियो मैं लाता रहूँगा। और अभी पूरा सावन खत्म हो गया, अब पूरा सीरीज मटन वाला चलने वाला और चिकन वाला चलने वाला है, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके रखिएगा। और इस तरह का अगर ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो वो जरूर अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दें, और अपना होटल में आके गुजर के खा लेंगे। चलिए खाना को जल्दी करते हैं समाप्त, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा चाहता हूँ गाइस।